तो आज इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में बहुत सारी पुलिस की गाड़ियां आने वाली है, जैसे कि पुलिस बाइक, पुलिस बस, पुलिस डिफेंडर, पुलिस बुगाटी, ऐसे ही बहुत सारी पुलिस की कार और एक स्पेशल पुलिस ट्रेन जो कि हमारे शहर के रेलवे स्टेशन पर आने वाली है। तो आज मैं निकल रहा हूँ भाई अपने काम के लिए कंस्ट्रक्शन साइट में एक बार फिर से। और आज तो बहुत सारा काम है लग रहा है, क्योंकि आज यार हमारे जो बॉस है ना उसने ना व्हाट्सएप ग्रुप पर मैसेज किया है कि सबके सब आज टाइम पे आ जाने चाहिए और बिल्कुल सबको ही बुलाया, बोला है कि कोई भी छुट्टी नहीं मारेगा। लगता है कि आज बहुत सारा काम है, इसलिए भाई मैं अपनी डिफेंडर उठा के आ चुका हूँ कंस्ट्रक्शन साइट पे। देखते हैं अब बॉस क्या काम बताता है। लगता है कि मैं ही सबसे आखिरी में आया हूँ यार। ऑलरेडी सारे वर्कर आ चुके हैं और काम पे भी लग चुके हैं। ओ भाई मेरा काम क्या है, लेकिन आज कोई बता ही नहीं रहा है। यहाँ पे ये क्या कर रहा है ये बैठ के, यार सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं। मैं क्या करूँ, देखता हूँ मैं भी अपने लिए कुछ काम ढूंढता हूँ। वहाँ पर भी इतनी भीड़ लगी है भाई, सब काम पे लग गए आज तो। ये कहाँ सीढ़ी चढ़ रहा है यार, यहाँ कहाँ चढ़ रहा है ये लग रहा है काम करने की एक्टिंग कर रहा है। और वो सामने भी पता नहीं कुछ कर रहा है वो भाई, लेकिन इधर और लोग होने चाहिए। बॉस भी अभी तक आया नहीं है लग रहा है। ये क्या कर रहा है, ये ड्रिलिंग कर रहा है, ये सीढ़ी पे काम कर रहा है। इसको कुछ नहीं मिला तो ये क्रेन की सीढ़ी सुधारने लग गया है। आगे भी सब काम पे लगे हुए हैं। बॉस अभी तक आया नहीं है लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे है ही नहीं। बॉस ने बोला था कि सब टाइम पे आ जाओ और खुद टाइम पे नहीं आया। बताओ, अरे बॉस आ गया लग रहा है। वो चिल्ला रहा है नीचे से, सबको बुला रहा है। चलो भाई नीचे चलते हैं जल्दी, लगता है कि काम आ चुका है। ओ तो हमारे शहर में हमारे चीफ मिनिस्टर आने वाले हैं, तो इसलिए अभी हम लोग को बहुत सारा काम करना है। जो भी शहर में अधूरी चीजें रह गई थी, जैसे कि ये ब्रिज और बहुत सारी चीजें, वो हम लोग को जल्द से जल्द कंप्लीट करनी है। लेकिन ये काम तो इसने इन लोगों को दिया है, मेरे को अलग काम दिया है। मेरे को बोल रहा है कि मुझे पुलिस वालों से मिलना है, जाके पुलिस वालों से मेरा कुछ काम है। चलो फिर जाके पता करते हैं। आखिरी बार जब चीफ मिनिस्टर आया था या फिर कोई तो आया था यार, तब इन लोगों ने मेरे घर को ना पुलिस स्टेशन में कन्वर्ट करा दिया था, क्योंकि इन लोगों के पास पुलिस स्टेशन नहीं थे। तो अब ये वापस से नहीं बोले यार। अभी मैंने वैसे भी अपना घर ठीक करवाया, वापस से मैं उसको चेंज नहीं करूंगा यार। देखते हैं क्या बोलते हैं, चलो पता करते हैं। अरे पुलिस स्टेशन में तो कोई है ही नहीं। और ये कौन आ रहा है अंदर से? अच्छा कोई आ भी रहा है। अच्छा कोई है ही नहीं यार। ये भी लग रहा है कि अंदर कंप्लेंट कराने गई होगी, पर कोई है ही नहीं अंदर। तो पुलिस वाले कहाँ चले गए सारे के सारे एक साथ? ना ही कोई इंसान है, ना ही कोई जेल में है। क्या हो रहा है भाई, सब अर्जेंट में निकल गए क्या कहीं? कहाँ जाऊं यार, अब कैसे मिलूं इन लोगों से? अच्छा कॉल आ तो रहा है पुलिस वाले का, बात करता हूँ। अच्छा ये काम है। तो यार इनको है ना बहुत जरूरी काम आ चुका है। ये लोग सब गए हैं अभी चीफ मिनिस्टर के लिए तैयारी करने के लिए, और मेरे को इन लोग का बहुत जरूरी काम करना है। हमारे पुलिस स्टेशन में क्या है कि गाड़ियां बहुत कम है पुलिस वाली, है ना, 2 या 3 ही गाड़ियां हैं। तो बाकी गाड़ियां जो है पुलिस स्टेशन की वो चाहिए, क्योंकि हम लोग को यार मिनिस्टर को दिखाना पड़ेगा ना कि कितनी हाई सिक्योरिटी है हमारे शहर में। लेकिन अगर गाड़ियां ही नहीं रहेगी तो फिर सिक्योरिटी कहाँ से दिखाएंगे? इसलिए मुझे बोला गया है कि मुझे बहुत सारी गाड़ियों को ना पुलिस की गाड़ियों में